आइए किसी बात पे आप देख रहे होंगे उपकरण हमारे हाथ में, देख रहे हैं पत्रिका में भी आप देखे होंगे अलार्म अभियान के द्वारा जो है वगैरह में सब कुछ दिया गया है। सर आपके यहाँ समरसेबल लगे हैं, बताने की जरूरत नहीं, मैं हाथ नहीं उठाऊंगा, परेशान मत होइए, क्योंकि लगभग सभी पास समरसेबल है कि नहीं बेटा। तो समरसेबल होता क्या है कि आपकी मम्मी जो स्विच ऑन कर दी या भैया गए ऑन कर दिए, आप ऑन कर दिए, पापा ऑन कर दिए, कोई घर का सदस्य गया आपका स्विच ऑन कर दिया समरसेबल का। उसके बाद हो क्या रहा है, टंकी भर गई आपकी, पानी बह रहा है, लगातार पानी बह रहा है, आपको कोई फिक्र नहीं, आप सीरियल देख रहे हैं, यूट्यूब देख रहे हैं, मोबाइल में हैं आप या कहीं कुछ कर रहे हैं, पानी बह रहा है छत से, होता है क्या बेटा। तो हम लोग जब बाद में कोई आके पड़ोसी बताता है या बाई चांस घर और पानी भर जाता है तो हम लोग सोचते हैं अरे यार अब बड़ी गलती हो गई, लेकिन किसी चिंता नहीं होती, सोचते चलो बह गया, बहुत पानी है धरती है कि नहीं। लेकिन पानी धरती के नीचे सूख रहा है, हो रहा है, बहुत जल्द ऐसी विभिन्नता आने वाली है कि हम लोग पानी के लिए मारामारी करनी पड़ेगी। एक बाल्टी में स्नान कर रहा हूँ ना, एक बाल्टी नहीं, एक बाल्टी में आपको पूरे घर का स्नान करना पड़ेगा। ऐसे समय आने वाला है, बहुत ध्यान सुनिए बात। ऐसा समय आएगा कि 10-15 लीटर बांध देंगे कि एक परिवार को 15 लीटर पानी दे दो, चाहे नहाए चाहे खाए चाहे हाथ धोए चाहे कुछ, लेकिन 15 लीटर ज्यादा पानी को नहीं देना। जब पानी रहेगा नहीं मिले कहाँ से आपको। तो मैं कहना चाहूंगा आपसे कि अगर आपके यहाँ टंकी से पानी बह रहा है, टंकी उनकी लगी है भैया, समरसेबल लगा है, एक उपकरण होता है ठीक 100, 150, 200, 300 जो भी आए ठीक, इस उपकरण को आपके यहाँ लगाना है। लगाना कैसे है, बहुत शॉर्ट कट में बता दूंगा आपको। एक बार ध्यान सुनिए बेटा क्या बोलता है, ध्यान सुनिए, बहुत जरूरी चीज है। जिन बच्चों के यहाँ लगा है वो हाथ उठा दीजिए, किसी बच्चे के यहाँ लगा है, अरे वाह, सुनिए आप लोग, किन बच्चों के यहाँ लगा है वो हाथ उठाइए फिर भैया। वाह भाई, इधर बच्चे बड़े जागरूक हो गए। मैं सोच रहा हूँ सभी बच्चों को पुरस्कृत करूँ, उधर संख्या देखे मैं बैक हो जा रहा हूँ कि कैसे पुरस्कृत करूँ भाई। बेटा आपके यहाँ सही लगा है, बोलता है ऐसे बोलता है, अच्छा चलिए बड़ी अच्छी बात है भाई। मैडम जी थोड़ा आप ध्यान दीजिए, जितने बच्चे हाथ उठाए हैं जिनके यहाँ लगा है ठीक, अमर जी चलिए उसको ले जाइए, सब बच्चों दीजिए, फटाफट दे दीजिए, फाड़ दीजिए। जिन बच्चों के यहाँ वाटर अलार्म लगा, टैंक वाटर ओवरफ्लो अलार्म लगा है, उन सभी बच्चों को जो है आज जो है अंतरराष्ट्रीय जल दिवस के दिन जो है पुरस्कृत कर रहे हैं, ठीक है। जोरदार ताली हो जाए भाई इसमें। तो बेटा वो सबको मिलेगा, जिनके यहाँ लगा सबको मिलेगा, चिंता मत करिए ठीक। तो कहने का आशय था कि टैंक वाटर ओवरफ्लो अलार्म जो बेटा अपने घर जरूर लगवाइए, और अगली बार जब आएंगे आपके यहाँ तो जितने बच्चे के यहाँ लगा रहेगा हम सभी बच्चों को पुरस्कृत करेंगे। अच्छा हो सकता है वो बच्चा ज्यादा कूद रहा है भैया, तो हम बता दें आपको, अगर आप अगली बार अगर अगली बार आप दूसरे स्कूल में बेटा, हम उसी स्कूल में आके आपको देंगे, लेकिन लगवाना सबको है ठीक है। पूरे जिले के जितने स्कूल है, जितने उत्तर प्रदेश स्कूल है, सभी स्कूलों में जाऊंगा और सभी बच्चों, जितने बच्चे वाटर अलार्म लगाए रहेंगे सभी बच्चों को मैं पुरस्कार दूंगा। ये मेरा एक वादा है, जान लीजिए ठीक है। ठीक है, आपकी परीक्षा भी आज है मैंने सुना, तो यह कार्यक्रम जो है बहुत जरूरी था बेटा। अमर जी फटाफट दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, चलिए ठीक है। अभी सबको मिलेगा, आपको मैडम दे देंगी, कोई दिक्कत नहीं, एक बच्चे को जो है पुरस्कार जरूर मैडम दिया आपको, ठीक है। तो 2-3 बातें दिमाग बैठ गई है। पहले रस वाला मामला ठीक, उसके बाद तालाब कुएं में ककाऊ कूड़ा नहीं फेंकना है ठीक है। और वाटर अलार्म कहाँ से मिलेगा आपको, कहाँ से मिलेगा बताइए जरा हमको, तो हम बता रहे हैं आपको।
सबसे पहले आप जब फल खरीदने जाते थे तो वहाँ कीवी फल मिलता था, अब मिलने लगा है, पहले नहीं मिलता था। सबसे पूछ लीजिए अपने आप, 3 साल पहले जो है, 4 साल पहले कीवी फल, ड्रैगन फल नहीं मिलता था। तो हम लोग जो है फल वाले से कहते हैं कीवी फल है। अब मैं देख रहा हूँ कितने फल वाले हैं, सब कीवी फल बेच रहे हैं, नहीं बेच रहे हैं। तो बेटा आप किसी इलेक्ट्रिक दुकान जाएंगे, वहाँ जब मांगेंगे वाटर यार, अगर उनके पास नहीं होगा, जब 4-5 बच्चा जाएगा तो लेके आएंगे, लाएंगे नहीं लाएंगे। तो बेटा सभी लोग जो है वाटर अलार्म लगाएंगे, ठीक है? 6 बच्चे ऐसा करेंगे क्या? ठीक है, धन्यवाद आपका। और मैं आभार प्रकट करता हूँ आप सभी शिक्षक शिक्षिकाओं का और आपके सर, ठीक है? ठीक है, सही बच्चे जाइए, बढ़िया परीक्षा दीजिए, ठीक है? और उसके बाद जो है कहीं से भी जल संरक्षण विषय पे ज्ञान लेते रहिए और अपने दैनिक व्यवहार में परिवर्तन लाइए और पानी बचाइए। क्या करना है? पानी बचाना है। Welcome to VIP Music. क्या करना है? Bluetooth device पानी is बचाना है। ready to कैसे बचाना है? pair. सब समझ गए ना? Welcome to ठीक है, VIP बहुत बहुत Music. धन्यवाद आपका। ठीक The Bluetooth device is ready to pair. ठीक, सर आप